प्रदेश और राजस्थान से कफ सिरप को बच्चे का मौत का कारण बन गया है। देश को इस मामले ने हिलाकर रख दिया है। सिर्फ 22 दिनों में एमपी के छिंदवाड़ा में 6 मासूमों की मौत हो गई है। तो वहीं राजस्थान की बात की जाए तो यहां पर 2 और बच्चों की जान चली गई है। परिवारों का आरोप है कि बच्चों की मौत का कारण वही कफ सिरप है जो उन्हें दिया गया। रिपोर्ट देखिए। खांसी की दवा बनी बच्चों के लिए जानलेवा। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप पीने के बाद बच्चों की मौत ने पूरे देश में हड़कंप मचा दिया है। बात करें मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा की तो 22 दिनों के अंदर 6 मासूम बच्चों की मौत ने लोगों को स्तब्ध कर दिया है। मृतकों के परिजन का कहना है कि बच्चों को खांसी और सर्दी जुकाम की दवा के रूप में दिया गया कफ सिरप उनके लिए ही घातक साबित हुआ। राजस्थान में भी सीकर और भरतपुर इलाके में दवा पीने से 2 बच्चों की मौत हो गई। मृत बच्चों के परिजन और स्थानीय लोग दवा की गुणवत्ता और सुरक्षा मानकों पर सवाल उठा रहे हैं। वहीं जब डॉक्टर से सिरप को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कुछ और ही तर्क दे दिया। हर बार ऋतुकाल में मौसम में परिवर्तन आने के कारण से वायरल इन्फेक्शन होता है, जो कि सर्दी जुकाम बुखार आता है और उसके बाद में वो खुद ब खुद होता है। 5 से 7 दिन के अंदर 10 दिन के अंदर ठीक हो जाता है। ये दुखद घटना बच्चों की सुरक्षा और दवाओं की गुणवत्ता पर कई सवाल खड़े कर रही है। अधिकारी मामले की जांच में जुटे हैं और परिवार न्याय की उम्मीद में है। जबकि देश भर में ये घटना एक चेतावनी बनकर सामने आई है कि मासूमों की जिंदगी की सुरक्षा के साथ किसी भी कीमत पर समझौता नहीं हो सकता। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। मध्य प्रदेश और राजस्थान से कफ सिरप को बच्चे का मौत का कारण बन गया है। देश को इस मामले ने हिलाकर रख दिया है। सिर्फ 22 दिनों में एमपी के छिंदवाड़ा में 6 मासूमों की मौत हो गई है। तो वहीं राजस्थान की बात की जाए तो यहां पर 2 और बच्चों की जान चली गई है। परिवारों का आरोप है कि बच्चों की मौत का कारण वही कफ सिरप है जो उन्हें दिया गया। रिपोर्ट देखिए। खांसी की दवा बनी बच्चों के लिए जानलेवा। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप पीने के बाद बच्चों की मौत ने पूरे देश में हड़कंप मचा दिया है। बात करें मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा की तो 22 दिनों के अंदर 6 मासूम बच्चों की मौत ने लोगों को स्तब्ध कर दिया है। मृतकों के परिजन का कहना है कि बच्चों को खांसी और सर्दी जुकाम की दवा के रूप में दिया गया कफ सिरप उनके लिए ही घातक साबित हुआ। राजस्थान में भी सीकर और भरतपुर इलाके में दवा पीने से 2 बच्चों की मौत हो गई। मृत बच्चों के परिजन और स्थानीय लोग दवा की गुणवत्ता और सुरक्षा मानकों पर सवाल उठा रहे हैं। वहीं जब डॉक्टर से सिरप को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कुछ और ही तर्क दे दिया। हर बार ऋतुकाल में मौसम में परिवर्तन आने के कारण से वायरल इन्फेक्शन होता है, जो कि सर्दी जुकाम बुखार आता है और उसके बाद में वो खुद ब खुद होता है। 5 से 7 दिन के अंदर 10 दिन के अंदर ठीक हो जाता है। ये दुखद घटना बच्चों की सुरक्षा और दवाओं की गुणवत्ता पर कई सवाल खड़े कर रही है। अधिकारी मामले की जांच में जुटे हैं और परिवार न्याय की उम्मीद में है। जबकि देश भर में ये घटना एक चेतावनी बनकर सामने आई है कि मासूमों की जिंदगी की सुरक्षा के साथ किसी भी कीमत पर समझौता नहीं हो सकता। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। मध्य प्रदेश और राजस्थान से कफ सिरप को बच्चे का मौत का कारण बन गया है। देश को इस मामले ने हिलाकर रख दिया है। सिर्फ 22 दिनों में एमपी के छिंदवाड़ा में 6 मासूमों की मौत हो गई है। तो वहीं राजस्थान की बात की जाए तो यहां पर 2 और बच्चों की जान चली गई है। परिवारों का आरोप है कि बच्चों की मौत का कारण वही कफ सिरप है जो उन्हें दिया गया। रिपोर्ट देखिए। खांसी की दवा बनी बच्चों के लिए जानलेवा। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप पीने के बाद बच्चों की मौत ने पूरे देश में हड़कंप मचा दिया है। बात करें मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा की तो 22 दिनों के अंदर 6 मासूम बच्चों की मौत ने लोगों को स्तब्ध कर दिया है। मृतकों के परिजन का कहना है कि बच्चों को खांसी और सर्दी जुकाम की दवा के रूप में दिया गया कफ सिरप उनके लिए ही घातक साबित हुआ। राजस्थान में भी सीकर और भरतपुर इलाके में दवा पीने से 2 बच्चों की मौत हो गई। मृत बच्चों के परिजन और स्थानीय लोग दवा की गुणवत्ता और सुरक्षा मानकों पर सवाल उठा रहे हैं। वहीं जब डॉक्टर से सिरप को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कुछ और ही तर्क दे दिया। हर बार ऋतुकाल में मौसम में परिवर्तन आने के कारण से वायरल इन्फेक्शन होता है, जो कि
सर्दी जुकाम बुखार आता है और उसके बाद में वो खुद ब खुद होता है 5 से 7 दिन के अंदर 10 दिन के अंदर ठीक हो जाता है। ये दुखद घटना बच्चों की सुरक्षा और दवाओं की गुणवत्ता पर कई सवाल खड़े कर रही है। अधिकारी मामले की जांच में जुटे हैं और परिवार न्याय की उम्मीद में है। जबकि देश भर में ये घटना एक चेतावनी बनकर सामने आई है कि मासूमों की जिंदगी की सुरक्षा के साथ किसी भी कीमत पर समझौता नहीं हो सकता। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। मध्य प्रदेश और राजस्थान से कफ सिरप को बच्चे का मौत का कारण बन गया है। देश को इस मामले ने हिलाकर रख दिया है। सिर्फ 22 दिनों में एमपी के छिंदवाड़ा में 6 मासूमों की मौत हो गई है। तो वहीं राजस्थान की बात की जाए तो यहां पर 2 और बच्चों की जान चली गई है। परिवारों का आरोप है कि बच्चों की मौत का कारण वही कफ सिरप है जो उन्हें दिया गया। रिपोर्ट देखिए। खांसी की दवा बनी बच्चों के लिए जानलेवा। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप पीने के बाद बच्चों की मौत ने पूरे देश में हड़कंप मचा दिया है। बात करें मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा की तो 22 दिनों के अंदर 6 मासूम बच्चों की मौत ने लोगों को स्तब्ध कर दिया है। मृतकों के परिजन का कहना है कि बच्चों को खांसी और सर्दी जुकाम की दवा के रूप में दिया गया कफ सिरप उनके लिए ही घातक साबित हुआ। राजस्थान में भी सीकर और भरतपुर इलाके में दवा पीने से 2 बच्चों की मौत हो गई। मृत बच्चों के परिजन और स्थानीय लोग दवा की गुणवत्ता और सुरक्षा मानकों पर सवाल उठा रहे हैं। वहीं जब डॉक्टर से सिरप को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कुछ और ही तर्क दे दिया। हर बार ऋतुकाल में मौसम में परिवर्तन आने के कारण से वायरल इन्फेक्शन होता है, जो कि सर्दी जुकाम बुखार आता है और उसके बाद में वो खुद ब खुद होता है 5 से 7 दिन के अंदर 10 दिन के अंदर ठीक हो जाता है। ये दुखद घटना बच्चों की सुरक्षा और दवाओं की गुणवत्ता पर कई सवाल खड़े कर रही है। अधिकारी मामले की जांच में जुटे हैं और परिवार न्याय की उम्मीद में है। जबकि देश भर में ये घटना एक चेतावनी बनकर सामने आई है कि मासूमों की जिंदगी की सुरक्षा के साथ किसी भी कीमत पर समझौता नहीं हो सकता। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत। मध्य प्रदेश और राजस्थान से कफ सिरप को बच्चे का मौत का कारण बन गया है। देश को इस मामले ने हिलाकर रख दिया है। सिर्फ 22 दिनों में एमपी के छिंदवाड़ा में 6 मासूमों की मौत हो गई है। तो वहीं राजस्थान की बात की जाए तो यहां पर 2 और बच्चों की जान चली गई है। परिवारों का आरोप है कि बच्चों की मौत का कारण वही कफ सिरप है जो उन्हें दिया गया। रिपोर्ट देखिए। खांसी की दवा बनी बच्चों के लिए जानलेवा। मध्य प्रदेश और राजस्थान में कफ सिरप पीने के बाद बच्चों की मौत ने पूरे देश में हड़कंप मचा दिया है। बात करें मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा की तो 22 दिनों के अंदर 6 मासूम बच्चों की मौत ने लोगों को स्तब्ध कर दिया है। मृतकों के परिजन का कहना है कि बच्चों को खांसी और सर्दी जुकाम की दवा के रूप में दिया गया कफ सिरप उनके लिए ही घातक साबित हुआ। राजस्थान में भी सीकर और भरतपुर इलाके में दवा पीने से 2 बच्चों की मौत हो गई। मृत बच्चों के परिजन और स्थानीय लोग दवा की गुणवत्ता और सुरक्षा मानकों पर सवाल उठा रहे हैं। वहीं जब डॉक्टर से सिरप को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कुछ और ही तर्क दे दिया। हर बार ऋतुकाल में मौसम में परिवर्तन आने के कारण से वायरल इन्फेक्शन होता है, जो कि सर्दी जुकाम बुखार आता है और उसके बाद में वो खुद ब खुद होता है 5 से 7 दिन के अंदर 10 दिन के अंदर ठीक हो जाता है। ये दुखद घटना बच्चों की सुरक्षा और दवाओं की गुणवत्ता पर कई सवाल खड़े कर रही है। अधिकारी मामले की जांच में जुटे हैं और परिवार न्याय की उम्मीद में है। जबकि देश भर में ये घटना एक चेतावनी बनकर सामने आई है कि मासूमों की जिंदगी की सुरक्षा के साथ किसी भी कीमत पर समझौता नहीं हो सकता। ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक भारत।